السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ناظرین میں آپ تمام بھائیوں اور بہنوں کا استقبال کرتا ہوں The Way of Salafiyah کی جانب سے منعقد اس 7 روزہ کورس میں. الحمدللہ یہ ہمارا 7 دن کا کورس ہے اور انشاءاللہ ہر روز ہماری ایک کلاس ہوگی جو 50 منٹ کی ہوگی 9:30 سے اور 10:20 تک انشاءاللہ ہماری یہ کلاس چلے گی. آج کی ہماری پہلی کلاس ہے. ہماری کلاس کا ہماری جو یہ سیریز ہے اس کا جو موضوع ہے وہ ہے بچوں کی تعلیم و تربیت کیسے کریں. دیکھیے میں آپ کو مختصراً یہ بتا دوں کہ انشاءاللہ اس کورس میں ہم لوگ بہت ساری باتیں سیکھیں گے, بہت بہت فائدہ مند ہونے والا ہے میرے اور آپ کے لیے یہ کورس. لہذا میں آپ سے گزارش کروں گا کہ مکمل 7 دن تک آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں اور ان دروس کو سنیں. انشاءاللہ یہ ہمارے بچوں کی بہتر مستقبل کے لیے اور ہماری بہتر آخرت کے لیے ہے. انشاءاللہ اس کورس میں ہم لوگ دیکھیں گے کہ بچوں کی تربیت سب سے پہلے تو کہاں سے شروع ہوتی ہے, کیسے ہمیں تربیت کرنا ہے, بچے جب چھوٹے ہوں تب تربیت کیسی کرنی ہے, بچے جب تھوڑے بڑے ہو جائیں تو انہیں کیسے سنبھالنا ہے, پھر جب بچے جوان ہو جائیں تو ان کے کیا معاملات ہوتے ہیں, ان کو کیسے دیکھنا ہے. یہ ساری چیزیں انشاءاللہ ہم لوگ دیکھیں گے. یعنی ہم ابتدا سے دیکھیں گے اور اسی طرح تربیت کے کچھ اصول دیکھیں گے, تعلیم کے کچھ اصول دیکھیں گے. تربیت کے اصول میں دینی اعتبار سے تربیت بچوں کی کیسی کرے, جسمانی اعتبار سے تربیت کیسی کرے, معاشرے کے اعتبار سے کیسی تربیت کی جائے یعنی بچے معاشرے میں کیسے رہیں, اور پھر ان تربیت میں ہونے والی کوتاہیاں جو ہم سے ہو رہی ہے وہ بھی ہم دیکھیں گے, اور بچوں کے نیک بنانے کے, ان کی اچھی تربیت کرنے کی, ان کی اچھی تعلیم کرنے کے کیا فضائل ہیں, انشاءاللہ وہ بھی ساری باتیں ہم لوگ دیکھیں گے. تو یہ 7 دن یہ بہت اہم ہیں میرے آپ کے لیے, ہم تمام کے لیے, ہمارے بچوں کے لیے. تو آپ ضرور بھی ضرور اس سے جڑے رہیں, ہر روز آپ درس میں حاضر ہو اور ان باتوں کو سنیں اور اپنی جو زندگی ہے اس میں اس پر عمل کریں. دیکھیے ناظرین چلیے ہم لوگ شروع کرتے ہیں. ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ دین اسلام یہ دین فطرت ہے اور اسلام نے نا مکمل ضابطۂ حیات میرے اور آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. کوئی بھی گوشہ ایسا نہیں ہے جس کو جو ہے اسلام نے چھوڑ دیا ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نا ترکتکم علی محجتی بیضاء لیلھا کنہارھا, کہ میں تمہیں ایک ایسے راستے پر چھوڑ کر کے جا رہا ہوں کہ جس کی راتیں بھی دن کی طرح روشن ہیں. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو فرمان ہے یہ مجھے اور آپ کو یہ بتاتا ہے. سنن ابی داؤد کی روایت ہے حدیث نمبر 4607, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ترکتکم علی محجتی بیضاء لیلھا کنہارھا, کہ میں تمہیں ایک ایسے راستے پر چھوڑ کر کے جا رہا ہوں کہ جس کی راتیں بھی دن کی طرح روشن ہیں. یعنی ہر ایک چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے اور آپ کے لیے واضح کر دیے, کوئی بھی چیز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں چھوڑی ہے. لہذا تربیت کا طریقہ کتاب و سنت مجھے اور آپ کو کھول کھول کر کے بتاتا ہے. اور یاد رکھیے اسلام چاہتا ہے کہ ایک صالح معاشرہ بنے, یعنی جس میں ہم لوگ رہتے ہیں نا, ہمارا خاندان, ہمارا معاشرہ, ہمارا گھر, یہ صالح اور نیک ہو. لہذا شریعت نے ایسا کیا ہے کہ ہر ایک پر کچھ حقوق لاد دیے ہیں, کچھ حقوق ڈال دیے ہیں. جیسے ماں پر بچوں کے حقوق, بچوں پر والدین کے حقوق, اسی طرح شوہر پر بیوی کے حقوق, بیوی پر شوہر کے حقوق, ہر ایک پر شریعت نے ایک دوسرے کے حقوق ڈال دیے ہیں. اب وہ ہر ایک کو اپنا حق ادا کرنا ہے, یہ نہیں کہ وہ صرف اپنے بارے میں سوچے, بلکہ شریعت نے اس پر یہ لازم کر دیا ہے کہ وہ جس کے حقوق اس پر عائد کیے گئے ہیں وہ ان حقوق کو ادا کریں, وہ ان حقوق کو پورا کریں, تاکہ ایک معاشرہ صالح بن سکے, ایک اچھا معاشرہ, ایک اچھا خاندان, ایک اچھا گھر بن سکے. لہذا ہر وہ حق جو مجھ پر ہے یا آپ پر ہے اس کو آپ کو ادا کرنا ہے, مجھ پر جو حق ہے وہ مجھے ادا کرنا ہے. لہذا شریعت نے بہت واضح طور پر بتا دیا. مثال کے طور پر جیسے اللہ رب العالمین نے سورہ احقاف آیت نمبر 15 میں فرمایا وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ احسانا, کہ اللہ رب العالمین نے انسان کو حکم دیا کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کریں, احسان کا معاملہ کریں. یہ ایک حق والدین کا شریعت نے ڈال دیا ہے. اور آگے اس سے بڑھ کر کے یہ کہا سورہ اسراء آیت نمبر 23 میں فرمایا وَلَا تَقُلْ لَهُمَا اُفْ,
कि आप अपने वालिदैन को उफ तक नहीं कह सकते। उन्हें तकलीफ देना, उन्हें परेशान करना, उन्हें झिड़कना, ये सारी बात तो दूर की है, आप उन्हें उफ तक नहीं कह सकते। शरीयत ने जिस तरह से बच्चों पर वालिदैन के हुकूक आयद किए हैं, उसी तरह से वालिदैन पर बच्चों के हुकूक आयद किए हैं, कि जैसे बच्चों के लिए ज़रूरी है कि वो अपने वालिदैन के हुकूक को अदा करें, तो वालिदैन को भी ज़रूरी है कि वो अपने बच्चों के हुकूक अदा करें। मसला क्या होता है ना, देखिए वालिदैन ये बात समझते नहीं है। बचपन से जब बच्चा छोटा सा था, उसकी सही तरबियत जो इस्लामी शरीयत के मुताबिक होनी चाहिए, वो तरबियत वालिदैन नहीं करते। बच्चों को खुला छोड़ दिए हैं, फुल आज़ादी दे दिए हैं। अब आगे जा करके जब वो बच्चे बड़े होते हैं, नौजवान होते हैं, वालिदैन के नाफरमान बनते हैं, तब वालिदैन को एहसास होता है कि हमारे बच्चे तो नाफरमान हो गए, हमारे बच्चे तो हमारी बात नहीं सुन रहे। फिर याद आता है कि फ़लाँ मौलाना को कॉल करो, उनको पूछो कि कोई ऐसी दुआ बता दो कि हमारे बच्चे सुधर जाए। आप मुझे बताइए, ऐसा हो सकता है कि एक इंसान, एक बच्चा जो जुआरी है, जो नशे का आदी हो चुका है, वो तरह तरह के नशे करता है, अब उनके वालिदैन हमें कॉल करते हैं और कहते हैं कि मौलाना कोई ऐसी दुआ बता दीजिए कि हमारा बच्चा सुधर जाए। यानी 18 साल, 19 साल, 20 साल तक तो बच्चे की कोई तरबियत उन्होंने नहीं की। नमाज का ना हुक्म दिया, ना रोज़ों का हुक्म दिया, ना जो है सही शरई तालीम दी। वालिदैन के हुकूक उस बच्चे को नहीं बताए, और फिर जब बच्चा 20-22 साल का हो गया, नाफरमान हो गया, नशे का आदि हो गया, तो अब माँ बाप कहते हैं कि बस एक दुआ पढ़े और बच्चा जो है एकदम नेक और सालेह बन जाए। ऐसा हो सकता है? बिल्कुल नहीं हो सकता। तो इसीलिए मुझे और आपके लिए, मेरे और आपके लिए बात ज़रूरी है कि हम अभी से उसकी तैयारी करें और हम अपने बच्चों की जो है अच्छी तरबियत करें, उनकी अच्छी तालीम करें, क्योंकि शरीयत मुझे और आपको इसी बात का हुक्म देती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह तहरीम आयत नंबर 6 में इसी बात का हुक्म देते हुए फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहा अन्नासु वल हिजारा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि ए लोगो, अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। लिहाजा मेरे और आपके ऊपर ये आयद है कि हम खुद अपने आप को जहन्नम की आग से बचाएं, यानी नेक आमाल अंजाम दे, अच्छे आमाल अंजाम दे, हम खुद अपनी तरबियत अच्छी करें और फिर अपने बच्चों की तरबियत अच्छी करें। और ये देखिए, इससे मेरा और आपका फ़ायदा ही है। क्यों? क्योंकि कल क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन को मुझे और आपको जवाब देना है। अगर आपने अपने बच्चों की अच्छी तरबियत नहीं की, उन्हें अच्छी तालीम नहीं दी, तो याद रखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन कल क़यामत के दिन आपसे भी सवाल करेगा, मुझसे भी सवाल करेगा, हर एक से, माँ बाप में, माँ से भी करेगा और बाप से भी करेगा, कि बाप ने अपना हक अदा किया या नहीं किया और माँ ने अपना हक अदा की या नहीं की। हदीस मैं आपके सामने रखता हूँ, सही बुखारी की हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हदीस नंबर 5200 हदीस नंबर है सही बुखारी के। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वर्रजुलु राइन अला अहली बैतिही, कि आदमी अपने घर वालों पर निगरान है, उससे उसके ताल्लुक से पूछा जाएगा। और आगे फरमाया, वल मरअतु राइयतुन अला बैति ज़ौजिहा व वलदिही फकुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन राइयतिही। सही बुखारी हदीस नंबर 5200, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मर्द से उसके घर के ताल्लुक से पूछा जाएगा, वो अपने घर का निगरान है, उससे घर के बारे में पूछा जाएगा, बीवी के ताल्लुक से पूछा जाएगा उनके उसके हुकूक अदा किए या नहीं किए, बच्चों के ताल्लुक से पूछा जाएगा उसके हुकूक अदा किए या नहीं किए। और इसी हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ को खास करते हुए ये फरमाया, वल मरअतु राइयतुन अला बैति ज़ौजिहा व वलदिही, के औरत उसके शौहर के घर की भी जिम्मेदार है और उसके बच्चों की भी जिम्मेदार है। उन दोनों के ताल्लुक से, शौहर के घर के ताल्लुक से पूछा जाएगा कि उसने घर को जन्नत बनाया था या जहन्नम बनाया था, हाँ, और घर का मामला उसने कैसे रखा था, इसके ताल्लुक से उससे सवाल किया जाएगा। और साथ ही साथ वो वलदी, उसके बच्चे के ताल्लुक से भी माँ से सवाल किया जाएगा। ये देखिए, ये क़यामत के दिन की मेरे और आपके सवाल की जवाब की तैयारी है। और यहाँ पर ख़ास करके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में औरत को क्यों मुखातब किया इस मामले में, तो मुहद्दिसीन ये बात रखते हैं कि औरत, चूँकि बच्चा जो है, बच्चे का जो सबसे पहला मदरसा होता है वो माँ का गोद होती है, हाँ, माँ जैसे सिखाती है, माँ जैसी तालीम देती है, बच्चा वैसे सीखता है और वो माँ से ज़्यादा करीब होता है, वो माँ से ज़्यादा जो है उसका लगाव होता है, लिहाजा माँ से ज़्यादा बच्चा सीखता है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुसूसन माँ की तरफ बच्चे की निस्बत करते हुए फरमाया कि वो अपने शौहर के घर के ताल्लुक से भी उससे पूछा जाएगा और उसके बच्चों के ताल्लुक से भी पूछा जाएगा। तो नाज़रीन याद रखिए, ये हमारी आखिरत की तैयारी है, हमें जवाब देना है आखिरत में, उसकी तैयारी अल्लाह के मुझे और आपको करनी है और अपने बच्चों की अच्छी तालीम और अच्छी तरबियत करनी है। आइए देखिए इंशाल्लाह इसके फ़वाद, जैसे कि एक फ़ायदा तो ये हुआ कि आखिरत में हमें जवाब देने में आसानी होगी, इसके मज़ीद फ़वाद हैं, चूँकि फ़वाद को इंसान ज़्यादा पसंद करता है और उससे ज़्यादा जो है अमल की तरफ रागिब होता है, तो मैं फ़वाद आपको आखिर में बयान करूँगा इंशाल्लाह, जब हम लोग का आखिरी दस होगा, सातवां दिन, तो इंशाल्लाह उस दिन मैं आपको अच्छी तालीम और तरबियत के फ़वाद बयान करूँगा, ताकि मेरे और आपके अंदर जज्बा बाकी रहे
और इंशाल्लाह हम लोग कुछ रहनुमा उसूल देखेंगे कि हमें बच्चों की तरबियत जो करनी है वो किस अंदाज में करनी है। आइए कुछ उसूल मैं आपके सामने रख देता हूँ। देखिए, बच्चे की तरबियत शुरू कब से होती है? बच्चे की तरबियत शुरू होती है उसकी पैदाइश से पहले से। आप सुनकर के थोड़ा सा ताज्जुब करेंगे कि बच्चा पैदा नहीं हुआ तो कैसे उसकी तरबियत की जाए। याद रखिए, बच्चे की तरबियत शुरू होती है उसकी पैदाइश से कबल, जब वो माँ के पेट में होता है। माँ को चाहिए कि जब वो हमल से हो तो वो सबसे पहले तो अच्छे आमाल अंजाम दे, वो खैर के आमाल अंजाम दे, क्योंकि उसका असर उसके बच्चे पर होता है। और उसे चाहिए कि वो हर मामले में सिद्क दिल से और सच्चाई के साथ काम ले, झूठ गीबत इन तरह की तमाम बुराइयों से वो महफूज रहे, और साथ ही साथ नेक औलाद के लिए दुआ करे। नेक औलाद के लिए दुआ करना ये उसकी तरबियत का तरीक़ा है, ये उसकी तरबियत का सलीका है, ये उसकी तरबियत की इब्तिदा है। और आप देखेंगे कि शरीयत में अंबिया इकराम का तो ये मामला ही रहा है कि वो अल्लाह रब्बुल आलमीन से नेक औलाद के लिए दुआएं किया करते थे। तो बच्चे की तरबियत शुरू होती है उसकी पैदाइश से कबल, कि माँ बाप को चाहिए कि वो जो है अपने लिए नेक औलाद के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआएं मांगे। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औलाद नहीं दी, हाँ उम्र बड़ी हो गई लिहाजा औलाद नहीं मिली, अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ कर रहे हैं, रब्बी हबली मिनस सालिहीन फबशरनाहु बिगुलामिन हलीम। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ कर रहे हैं, अल्लाह ताला तू मुझे नेक और सालेह औलाद अता फरमा। हमारे यहाँ जिन लोगों को औलाद नहीं होती वो अल्लाह ताला से मांगते तो है, लेकिन मांगने का अंदाज़ देखिए, सीखिए आप भी। अगर आपको औलाद नहीं है तो आप सीखिए अंबिया इकराम की दुआ से। हज़रत ये दुआ पढ़िए, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, कि अल्लाह तू मुझे नेक सालेह औलाद अता फरमा। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दुआ की हज़रत इब्राहिम ने, अल्लाह ताला ने कबूल की और कहा फबशरनाहु बिगुलामिन हलीम, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को एक बच्चे की खुशखबरी दी। कौन सा बच्चा? हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की शक्ल में ऐसा नेक और सालेह बच्चा कि तारीख में उसकी मिसाल नहीं मिलती है। तो मुझे और आपको चाहिए कि हम दुआएं करें। इसी तरह आप देखें पूरी, आपको कई जगहों पर मिल जाएगा, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा ने भी हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम के लिए दुआ की थी। हाँ, हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की वालिदा ने कहा था, इज़ क़ालत इमरातु इमरान रब्बी इन्नी नज़रतु लक मा फी बतनी मुहर्ररा, इस बात की नज़र मान ली थी कि अल्लाह ताला जो मुझे औलाद तो देगा मैं उसको तेरे रास्ते में वक्फ़ कर दूंगी, मैं उसको तेरे राह में छोड़ दूंगी, यानी उसको तेरे घर के लिए मैं वक्फ़ कर दूंगी, तेरे घर की खिदमत के लिए मैं वक्फ़ कर दूंगी। इसी तरह हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ देखिए। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम उम्र बड़ी हो गई, औलाद नहीं है, बुढ़ापे की उम्र को पहुंच गए, लेकिन फिर भी औलाद से मायूसी नहीं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत से मायूस नहीं, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं। कहते हैं हुनालिक दुआ ज़करिया रब्बा क़ाल रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा इन्नका समीउ दुआ, कहा कि ए मेरे परवरदिगार, ए मेरे मालिक, तू मुझे जो है पाकीज़ा औलाद अता फरमा, नेक औलाद अता फरमा, इन्नका समीउ दुआ, बेशक तू दुआओं को सुनने वाला है। हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने नेक औलाद के लिए दुआ की, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया फनादतहु अल-मलाइकतु वहु क़ाइमु युसल्ली फिल मिहराब अन्नल्लाह युबश्शिरुका बियहया मुसद्दिकन बिकलिमतिन मिनल्लाहि सय्यिदन व हसूरन व नबियन मिनस सालिहीन, कि हज़रत ज़करिया ने दुआ की, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक नेक और सालेह औलाद की शक्ल में हज़रत यहया अलैहिस्सलाम को अता किया जो नबी रहे। लिहाजा नाज़रीन याद रखिए, मुझे और आपको चाहिए कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से नेक औलाद की दुआ करें कि अल्लाह ताला तो हमें नेक औलाद अता फरमाए, अल्लाह तो हमें नेक और सालेह औलाद दे। इंशाल्लाह मैं इब्तिदा से आपको लेकर के चलूंगा कि बच्चे की पैदाइश से लेकर के क्या क्या हुकूक एक माँ बाप को अदा करने हैं, उसकी तरबियत में क्या क्या आमाल अंजाम देने हैं जो मेरे और आपके लिए बहुत ज़रूरी है, तभी जाकर के बच्चे की तरबियत सही और मुकम्मल होगी। और ये अंबिया इकराम मेरे और आपके लिए अमली नमूना है। लिहाजा मुझे और आपको सबसे पहली बात ये पता चलती है कि अगर हम बच्चों को सालेह बनाना चाहते हैं, नेक बनाना चाहते हैं, उनकी तालीम और तरबियत अच्छी करना चाहते हैं, तो हमें चाहिए कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से जब औलाद का सवाल करें तो नेक और सालेह औलाद मांगे, जैसे अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगा करते थे। इसी तरह इन आयतों से मुझे और आपको पता चलता है कि औलाद देना ये अल्लाह रब्बुल आलमीन का काम है। देखिए हमारे यहाँ माशरे में ना, चूंकि बात निकली है तो मैं थोड़ी सी बात आपको रख करके चलूँ कि हमारे यहाँ मामला ये होता है ना कि लोग लड़कों को तरजीह देते हैं, लड़कियों को तरजीह नहीं देते, लड़कों को बहुत पसंद करते हैं, लड़कियों को पसंद नहीं करते, और माओं को कोसते हैं अगर उनके यहाँ लड़का ना होना तो। इतना औरतों को परेशान किया जाता है, इतना परेशान किया जाता है कि वो हैरान हो जाती है, तंग हो जाती है, हत्ता के हॉस्पिटल में एडमिट होने की नौबत आ जाती है बाज़ ख़वातीन
बात इनकी हमने सुना है। इसी ईद के मौके पर हमारे एक भाई, हमारे एक पहचान के भाई से जब मैंने उनसे पूछा कि मुझे पता चला कि उनकी वाइफ की तबीयत ख़राब है, मैंने पूछा उनसे कि भाई आपकी वाइफ की तबीयत कैसी है, उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह अभी ठीक है। और मैंने जब मामला दरियाफ्त किया और मामला पूछा तो उन्होंने पता है अफसोस के साथ क्या बताया, कहा कि मेरी बीवी को पहले से, मुझे पहले से दो बेटियाँ थी शेख, अब ये तीसरी बेटी हुई है तो उन दो बेटियों की वजह से लोगों ने, घर वालों ने, माशरे वालों ने इतना उस खातून को सुनाया, इतना उस खातून को सुनाया कि जब उसकी डिलीवरी हुई हॉस्पिटल में और उसे पता चला कि तीसरी भी बेटी है, लिहाजा वो टेंशन से कि अब मुझे और कितनी बातें सुननी पड़ेगी, इस टेंशन से वो एडमिट हो गई हॉस्पिटल में और इतनी सीरियस हो गई थी कि डॉक्टर ने कहा था बचना मुश्किल है टेंशन की वजह से। सोचिए कितना अफसोस का मामला है। क्या वो खातून जिनको अल्लाह रब्बुल आलमीन बेटियों की शक्ल में नेमतें अता कर रहा है, क्या वो बच्चों को पैदा करने वाली है, यानी वही औलाद बनाने वाली है, लड़का या लड़का वही बनाने वाली है? आप ज़रा कुरान से पूछिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुश शुरा आयत नंबर 49 और 50 में क्या कहा, अल्लाह ताला ने फरमाया लिल्लाहि मुल्कु समावाति वल अर्द यखलुकु मा यशाउ व यहबु लिमन यशाउ इनाथन व यहबु लिमन यशाउ अज़-ज़ुकूर अव युज़व्विजुहुम ذُكْرَانًا وَإِنَاثًا وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि ज़मीन और आसमान की मिल्कियत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की है। अल्लाह ताला जिसे चाहे लड़के दे दे, अल्लाह ताला जिसे चाहे लड़कियां दे दे, अल्लाह ताला जिसे चाहे दोनों दे, लड़कियां भी दे और लड़की भी दे। और आगे फरमाया, आगे क्या फरमाया, وَيَجْعَلُ مَن يَشَاءُ عَقِيمًا, और अल्लाह रब्बुल आलमीन जिसे चाहता है बांझ रखता है। तो गोया अगर किसी शख्स को, किसी खातून को अगर औलाद नहीं हो रही है, अगर लोग उसको ताना मारते हैं, तो गोया आप अल्लाह के फैसले पर ताना मार रहे हैं, आप इस एतबार से गुनहगार होंगे। लिहाजा मुझे और आपको चाहिए कि अल्लाह ताला चाहे लड़की दें या लड़का दें, खुशी मनाएं, अल्लाह रब्बुल आलमीन की नेमत पर शुक्र अदा करें। अल्लाह ताला ने कहा लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम वलइन कफरतुम इन अज़ाबी लशदीद, कि अगर अल्लाह की नेमत पर शुक्रगुजारी करोगे अल्लाह ताला मजीद बढ़ा करके देगा, ना शुक्री करोगे अल्लाह रब्बुल आलमीन छीन लेगा जो नेमत दी है। मैं ये बात क्यों कह रहा हूँ बताए आपको कि चाहे लड़का हो या लड़की हो, आदमी को खुश होना चाहिए, क्योंकि अगर वो खुश होगा तभी उसकी अच्छी तालीम व तरबियत कर पाएगा। लेकिन अगर वो बेटी की वजह से, बेटी होने की वजह से अगर वो नाराज़ रहेगा, वो उसको नापसंद करेगा, तो कैसे वो अपनी बच्ची की अच्छी तालीम और तरबियत कर सकता है? आदमी जब खुश होता है तभी तो कोशिश करता है ना अपने बच्चे के लिए कि उसको अच्छा बनाए, अच्छा पढ़ाए, अच्छा लिखाए, किसी काबिल बनाए, दीनी तालीम उसको दे ताकि वो आगे चल करके उसका सहारा बन सके बुढ़ापे का। लिहाजा जब आदमी खुशी नहीं होगा तो वो कैसे फिर तालीम और तरबियत में आगे बढ़ने की कोशिश करेगा? लिहाजा चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, मुझे और आपको चाहिए कि हम खुश हो इस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो है नेमत का शुक्र अदा करें। क्योंकि देखिए आदमी लड़कियों को क्यों नापसंद करता है कि भाई इनको संभालो, बड़ा करो, फिर इसको निकाह करके किसी और को दे दो, अब आदमी के पास खुद खाने के लिए नहीं है तो वो कहां से उसको खिलाएगा? याद रखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह इसरा आयत नंबर 31 में फरमाया नहनु नरज़ुकुहुम व इय्याकुम, कि उनको भी अल्लाह रोजी देने वाला है, तुमको भी अल्लाह रोजी देने वाला है, लिहाजा जो तुमको खिलाने वाला है वही उनको भी खिलाने वाला है। और एक बात आप मुझे ये नहीं समझ में आता कि लोग लड़कियों को क्यों नापसंद करते हैं, जबकि लड़कियां जहन्नम से बचाने का बाप वालिदैन को जरिया बन सकती है। हदीस सही बुखारी की वो याद कीजिए जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी हदीस नंबर 1418 जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि लड़कियां ये गोया जन्नत की बशारत है, जन्नत की बशारत है। तो अजीज भाइयों और बहनों याद रखो, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, कोई भी हो, किसी को भी आप, अगर आपको मामला किसी का पता चल रहा है तो आप उसको हिम्मत दो, हौसला दो, उसको खुशखबरी दो कि गोया अगर आपको 2-3-4 बेटियां हो रही हैं तो आपके लिए जन्नत का रास्ता आसान हो रहा है। और जो है उनको हिम्मत और हौसला दो और उनको इस बात पर उभारो कि वो अपने बच्चों की अच्छी तालीम और तरबियत करें। और अगर आपके पास भी बेटियाँ हैं ज़्यादा से ज़्यादा और बेटे हैं तो आप भी ये फिक्र करें कि कैसे हम उनकी अच्छी तालीम और अच्छी तरबियत कर सकते हैं। अच्छा देखिए, अभी हमने बात की कि अल्लाह ताला से औलाद, अच्छी औलाद मांगे, नेक और सौले औलाद मांगे, और जब औलाद हो जाए ना तो उसके होने के बाद भी अल्लाह रब्बुल आलमीन से उसके नेक और सौले बनने के लिए दुआएं करें। अब्बिया इकराम का यही मामला रहा है कि वो पहले नेक और सौले औलाद मांगा करते थे और फिर उन औलादों को नेक और सौले बनाने की अल्लाह ताला से मदद मांगा करते थे। जब तक कि अल्लाह की मदद ना हो हमारा कोई भी अमल सही, सालिम और कामिल नहीं हो सकता। लिहाजा मुझे और आपको चाहिए कि हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआएं करें कि अल्लाह ताला मेरी औलाद को नेक और सौले बना। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह
फुरकान आयत नंबर 74 में ये दुआ जिक्र की और फरमाया, वल्लदीन यकूलून रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रत अय्युनी व जअलना लिलमुत्तकीना इमामा, कि ऐ हमारे परवरदिगार तो हमारी बीवियों और औलादों को हमारी आंखों की ठंडक बना, बीवियों और औलादों को हमारी आंखों की ठंडक बना और इमाम बना, हमें परहेजगारों का इमाम बना। लिहाजा कितनी प्यारी दुआ है, हाँ कितनी प्यारी दुआ है। मुझे और आपको चाहिए कि हम इन दुआओं को याद करें। हाँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यकूलून रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रत अय्युनी व जअलना लिलमुत्तकीना इमामा, कि मेरी बीवी और बच्चों को मेरी आंखों की ठंडक बना। आंखों की ठंडक कब होगी? जब वो नेक और सौले होगी, और अल्लाह रब्बुल आलमीन तो हमें परहेजगारों का पेशवा बना। इसी तरह एक और दुआ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो मुझे और आपको सिखाई है, सूरतुल अहकाफ आयत नंबर 15 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बताया, रब्बी औज़िअनी अन अशकुरा निअमतक अल्लती अनअमता अलैया व अला वालिदैया وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي واني تبت اليك واني من المسلمين। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल अहकाफ आयत नंबर 15 में फरमाया कि ये दुआ इंसान को मांगना चाहिए कि ऐ मेरे परवरदिगार, तो जो है मुझे इस बात की तौफीक दे कि मैं तेरी नेमतों पर तेरा शुक्र अदा करूँ। जो भी नेमतें दुनिया की तूने मुझे दी है, मैं उस पर तेरा शुक्र अदा करूँ, और इसी तरह कि मैं और मेरे माँ बाप पर भी जो इनाम तूने किया है, और इसी तरह कि मैं ऐसे नेक आमाल अंजाम दूँ जिससे तू खुश और राज़ी होता है। अन आमल सालिहन तरदाह, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मैं ऐसे नेक आमाल अंजाम दूँ जिससे तू खुश होता है। व असलिह फी ज़ुर्रियती, देखिए आ गई औलाद के लिए दुआ, क्या कि ऐ मेरे रब मेरी औलाद को सालेह बना, मेरी औलाद को नेक बना। बहुत प्यारी दुआ है। मुझे और आपको चाहिए कि हम एक तो नेक औलाद अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांगे, और जब औलाद हो गई है, देखिए होता है ना आदमी नहीं मांग पाता, अल्लाह रब्बुल आलमीन ना मांगने वालों को भी दे देता है, तो ऐसे लोगों को चाहिए कि जिन लोगों ने अपनी औलाद की पैदाइश से कबल अल्लाह ताला से दुआ नहीं की उनके नेक होने की, उन्हें चाहिए कि वो अब दुआएँ करें। वो अल्लाह ताला से मांगे कि अल्लाह ताला मेरी ज़ुर्रियत को भी तू नेक बना। रब्बी औज़िअनी अन अशकुरा निअमतका अल्लती व अनअमता अलैया व अला वालिदैया व अन अअमला सालिहन वह असलिह ली फी ज़ुर्रियती, कि अल्लाह मेरी औलाद को भी जो तो है नेक और सालेह बना। तो ये मामला रहा है अंबिया इकराम का, और अंबिया इकराम इस तरह का मामला किया करते थे कि वो नेक औलाद मांगते थे और फिर उस औलाद के नेक होने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआएं मांगते थे। तो नाज़रीन ये चंद बातें थी जो मैंने आगे आपके सामने रखी है। अब जब औलाद हो जाए तो उसके कुछ हुकूक वालिदैन पर होते हैं, वो उनको अदा करना चाहिए। जैसे जब बच्चा पैदा हो जाए तो फिर उसका जो अकीका है, इसके अलावा उसके जो आमाल है, उसका नाम है, ये सारी चीज़ें आमाल अंजाम देने चाहिए। देखिए कुछ बातें मैं आपको यहाँ पर तरतीब से रख देता हूँ। जब बच्चा पैदा होता है तो हमारे यहाँ आमतौर से अजान देने का मामूल है और इकामत देने का। इकामत की तो रिवायत मौजू है, ज़ईफ़ है, लिहाजा उस पर तो बिल्कुल भी अमल नहीं किया जाएगा। अजान के ताल्लुक से अहले इल्म के दरमियान इख्तिलाफ है कि बच्चा पैदा हो तो उसके कान में अजान देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। इसके ताल्लुक से जो रिवायत है, उलमा ने उन रिवायतों को ज़ईफ़ करार दिया है, लेकिन बाद अहले इल्म जैसे शेख बिन बाज़ वगैरह है, इन लोगों ने कहा है कि इंसान को चाहिए कि जब बच्चा पैदा हो तो सबसे पहला जो नाम, जो अल्फाज बच्चे के कान में जाए, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन का ऐलान जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो है निदा बच्चे के कान में जाए। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम और अल्लाह रब्बुल आलमीन का जिक्र उसके कान में पुकारना चाहिए। बाद अहले इल्म ने इजाज़त दी है कि अजान दी जा सकती है। उसके बाद जैसे कि मैंने आपको बताया कि बच्चे की जो है विलादत पर खुश होना चाहिए और ख़ुशी का इजहार करना चाहिए, ताकि आदमी एक जज्बा, एक हौसला लेकर के आगे बढ़े कि जो है मेरी औलाद को मुझे नेक बनाना है, सालेह बनाना है, अच्छी तरबियत करना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह इब्राहिम आयत नंबर 7 में कहा, लइन शकरतुम लज़ीदन्नकुम व लइन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद, कि अगर तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन की शुक्रगुजारी करोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें मज़ीद देगा, और अगर कुफ्र करोगे, नाशुक्री करोगे, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन छीन लेगा। तो अब जब औलाद हो गई, बंदे ने नेक और सालेह औलाद मांगी और फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने औलाद दे दी, तो उसकी नेक और सालेह होने के लिए दुआ भी हम करें। और बच्चे की विलादत के बाद देखिए कुछ बातें मैं आपको रख देता हूँ जो बच्चे की तालीम व तरबियत में, उसको बेहतर बनाने में आगे काम आएगी, कि बच्चे की पैदाइश के बाद जो आमाल अंजाम दिए जाते हैं, बच्चे की पैदाइश के बाद जो हुकूक वालिदैन पर होते हैं कि बच्चे का अकीका करना और इसी तरह से उसका नाम वगैरह रखना, तो इसके ताल्लुक से कुछ बातें मैं रखूँगा। तो सबसे पहली बात जो मैंने पिछली बार अभी की है कि बच्चे की पैदाइश पर चाहे लड़का हो या लड़की हो, खुशी आदमी को मनाना चाहिए, क्योंकि खुश अगर होगा वो और उस पर इत्मीनान होगा तभी जाकर के वो उसकी अच्छी तालीम और तरबियत कर पाएगा। सूरह इब्राहिम आयत नंबर 7 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, लइन शकरतुम लज़ीदन्नकुम व लइन कफरतुम इन्ना अज़ाबी लशदीद, कि अगर अल्लाह का शुक्र अदा करोगे तो अल्लाह ताला मज़ीद देंगे, और अगर अल्लाह की नाशुक्री करोगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का अदाब बड़ा सख्त है।
लिहाजा चाहे लड़का हो या लड़की हो, खुशी मनाना चाहिए। अच्छा, एक बहुत अहम रोल जो चीज़ अदा करती है बच्चे की तालीम और तरबियत में, उसको नेक बनाने में, वो बच्चे का नाम है। देखिए, हमारे यहाँ जो कोताही होती है ना बहुत ज़्यादा नाम रखने में, चूंकि नाम का अहले इल्म ने इस बात का जिक्र किया है कि बच्चों पर नाम के असरात होते हैं, लिहाजा उनके अच्छे नाम रखने चाहिए। मामला हमारे यहाँ ये है ना कि लोग कुरान खोलते हैं और आग बन करके किसी भी हर्फ पर उंगली रख देते हैं, जो हर्फ पर उंगली पड़ गई बस वो नाम रख दिया। हाँ, हमने बाज़ ऐसे ऐसे नाम सुने, आप हैरान हो जाएंगे सुन करके। यदैन, यदैन दो हाथ, क्या नाम है, क्या माना है? पूछा गया तो नहीं भाई कुरान में है, तो कुरान में तो फिरौन का नाम भी है, अबू लहब का नाम भी है, हाँ, लिहाजा आप वो नाम रख देंगे उठा करके। किसी का नाम फ़ी रख दिया, फ़ी में अरबी में, क्या माना हुआ? कोई माना नहीं है। लिहाजा याद रखिए, नाम बच्चों के बहुत अच्छे होने चाहिए, ख़ास तौर से अम्बिया इकराम के आप नाम पर रखें, सहाबा के नाम पर आप बच्चों के नाम रखें, ये नेक और सॉले बनेंगे। खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना नबी दाऊद की रिवायत है, हदीस नंबर 4950, इसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तसम्मु बि अस्माइल अम्बिया, कि तुम अपने बच्चों के नाम अम्बिया के नाम पर रखो, व अहब्बुल अस्माई इलल्लाह अब्दुल्ला व अब्दुर्रहमान, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के नज़दीक सबसे पसंदीदा नाम अब्दुल्ला और अब्दुर्रहमान है, ये अल्लाह को सबसे पसंदीदा नाम है। लिहाजा अम्बिया के नाम पर आप नाम रखें, कितने प्यारे प्यारे अम्बिया के नाम है, कितने अच्छे। आज हमारे यहाँ ना जो नाम, यूनिक नाम के चक्कर में लोग ऐसे ऐसे नाम रख देते हैं कि ना तो उसमें मुस्लिम्स का फ़र्क करते हैं, ना काफिर का फ़र्क करते हैं, हाँ ये भी नहीं देखते हम कि भाई ये नाम कुफार में रखे जाते हैं, ये नाम गैर मुस्लिमीन में रखे जाते हैं। लिहाजा बस यूनिक नाम दिखा, कुछ अच्छा नया दिख गया, माना मफहूम कुछ नहीं पता, बस रख दिया बच्चे का नाम। याद रखिए, बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना चाहिए। अंबिया के नामों पर रखें आप, सहाबा के नामों पर रखें, बेटियां हो तो सहाबियात के नाम पर रखें, हाँ, और जो है ऐसे नामों पर रखें जिससे बच्चे नेक बने, और अल्लाह रब्बुल आलमीन के सबसे पसंदीदा नाम जो है अब्दुल्ला अब्दुर्रहमान है। फिर उसके बाद बच्चों का अकीका करना, और जो वालिदैन पर है, आम तौर पर नहीं करते हैं लेकिन करना चाहिए, ये बच्चों के हकूक़ में से है जिसको मुझे और आपको अदा करना है कि हम उनका अकीका करें। लड़के की जानिब से दो जानवर, लड़की की जानिब से एक जानवर। सुना अबी दाऊद में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हदीस नंबर 2839 में कि माल गुलाम عقيقه فاهرق عنه دما واميت عنه الاذى, के अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है बच्चों के साथ, पैदाइश के साथ जो है अकीका रखा है, लिहाजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बच्चों की पैदाइश के साथ अकीका जो है और उनकी तरफ से अकीका वालिदैन को करना चाहिए। इसी तरह जो है लड़की की जानिब से एक और लड़के की जानिब से दो जानवर इंसान को ज़बह करने चाहिए। और इसी तरह एक और चीज़ जो बच्चे की जिस्मानी तरबियत के लिए, उसको मज़बूत बनाने के लिए, उसको पुख्ता बनाने के लिए, उसके जिस्म को कवि बनाने के लिए जो चीज़ मददगार होती है, वो माँ का दूध होता है। याद रखिए, हमारे यहाँ ना ख्वातीन में ये बहुत बड़ी कमी है कि शरीयत ने जितनी मुद्दत बताई है ना बच्चे को दूध पिलाने की, नहीं पिलाती है, कोई भी औरत नहीं पिलाती इल्ला माशाल्लाह, वो क्या है, दो साल। दो साल शरीयत ने मुद्दत मुतय्यन की है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल बकरा आयत नंबर 233 में, 233 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वलवालिदातु युर्दिन औलादहुन्न हौलैनि कामिलैनि लिमन अरादा अन युतिम्म अर्रदअ, के जो वालिदैन चाहते हैं कि उनकी औलाद जो है मुकम्मल मुद्दत दूध की मुद्दत जो है दूध पिए, तो वो दो साल है। तो दो साल तक औरतों को मुकम्मल दूध पिलाना चाहिए बच्चों को। इससे देखिए, ये बच्चा यही तो ग़िज़ा है ना जो मजबूती अता करती है बच्चे को, माँ का दूध। लेकिन हमारे यहाँ औरतें ऐसी है ना अभी कि बस दो महीना, चार महीना पिला दिया, छः महीना पिला दिया, बस उसके बाद छुड़वा देते हैं। याद रखिए, बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना चाहिए। आप ग़िज़ा खाइए, ऐसी मकवी ग़िज़ाएँ खाइए जो आपके जिस्म में दूध बनाएँ, क्योंकि याद रखिए ये बच्चे की मजबूती के लिए, उसके जिस्म को कवी करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। लिहाजा हर माँ को ये कोशिश करनी चाहिए कि जो शरीयत ने मुतय्यन मुद्दत बताई है उसके आगे नहीं बढ़ सकते आप। दो साल से ज़्यादा नहीं पिला सकते, दो साल से कम पिला सकते हैं, जायज़ है, लेकिन कोशिश ये करनी चाहिए कि दो साल तक मुकम्मल पिलाएं, जितनी शरीयत ने मुद्दत मुतय्यन की है। ये बच्चे के जिस्म की तरबियत के लिए, उसके जिस्म को कवी बनाने के लिए, मजबूत बनाने के लिए, ताकतवर बनाने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो नाज़रीन, ये चंद बातें थी जो बच्चे की पैदाइश से मुतालिक थी। इसी तरह उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें, जैसे खतना करना है बच्चों की, वो भी वालिदैन के ऊपर हक है बच्चों का, जो उसको अदा करना चाहिए, लिहाजा वो भी वालिदैन अदा करें। तो ये चंद बातें थी जो मैंने आपके सामने रखी। इसके बाद आता है वो मरहला
कि जब बच्चा थोड़ा सा बोलने लग जाता है, बच्चा थोड़ा सा समझदार हो जाता है। अब जब छोटा हो तो फिर तो कुछ नहीं कर सकते, जब बिस्तर पर हो तो बच्चे के सामने कोई मामला नहीं होता है, लेकिन जब थोड़ा सा बोलने लग जाता है, बच्चा थोड़ी थोड़ी चीज़ें समझने लग जाता है, आप बोलते हैं फला चीज़ लेकर आओ तो बच्चा लेकर आने वाला हो जाता है, आप बोलते हैं फला चीज़ रख करके आओ वो रख सकता है, आप जो अल्फाज को दोहराते हैं वो टूटे फूटे अल्फाज में किसी तरह उसको जब अदा करने के काबिल होता है, तो वालिदैन को पता है माँ को सबसे पहले क्या करना चाहिए कि उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन के ताल्लुक से बताना चाहिए। चूंकि मैंने आपको ये बताया ना, याद रखिए बच्चा ये वालिदैन से कनेक्ट होता है, वालिदैन से जुड़ा हुआ होता है, वो जो भी सीखता है अपने माँ बाप को देख करके सीखता है। आगे मैं बहुत सारी बातें रखूंगा जिसमें आपको पता चलेगा कि अगर आपके अंदर वो चीज़ है तो आपके बच्चे भी वही सीखेंगे। आप अगर वही काम करोगे, हम आपसे, मैं आपसे कहूंगा कि आप सही हो जाओ, मैं सही हो जाऊं, तो हमारे बच्चे सही होंगे। तो बच्चे वालिदैन को देख करके सीखते हैं। अगर माँ नेक है, सौले है, तो उम्मीद की जा सकती है कि बच्चे भी नेक और सौले होंगे, अच्छे होंगे। लेकिन माँ अगर ईमान से, दीन से, तहजीब से अगर आरी हो, आज़ाद ख्याल हो और फैशन की दिलदादा हो, फैशन फैशनेबल हो, बहुत ज़्यादा जो है फैशन वाली हो, तो बच्चे भी उम्मीद की जाती है कि वैसे ही निकलेंगे। लिहाजा माँ और वालिदैन, बच्चों को माँ और बाप को देख करके बच्चे सीखते हैं, तो चाहिए कि वालिदैन जो है नेक और सौले बने और अच्छे बने। याद रखिए सहाबियाँ भी तो माएँ थी ना, कैसे बच्चों को उन्होंने जन्म दिया था। देखें आप हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास, अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु अन्हुम, कैसी शानदार औलादें ये, तारिक बिन ज़ियाद, हाँ सलाहुद्दीन अय्यूबी, कैसी माओं ने, ये माओं ने कैसे बच्चों को जन्म दिया। इमाम बुखारी, इमाम मालिक, इमाम शाफ़ई, हाँ इमाम अहमद बिन हम्बल रहिमहुल्लाह, कितने शानदार बच्चे, ऐसे बच्चे के तारीख में ऐसे बच्चों की मिसालें नहीं मिलती। यही वो माएँ थी जिन्होंने अपने बच्चों की तरबियत की, जिन्होंने अपने बच्चों को सुधारा संभाला, लिहाजा ऐसी ऐसे बच्चे पैदा हुए और ऐसे बच्चों ने बड़े बड़े कारनामे किए। इमाम बुखारी का वाक़ा मैंने जो है दवे ऑफ सलफिया ही के चैनल पर एक जगह पर बयान किया है, और उसको जो है उसकी शॉर्ट क्लिप भी निकली है कि इमाम बुखारी रहमहुल्लाह नाबीना पैदा हुए थे, माँ की दुआ से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बिनाई लौटा दी। इमाम शाफ़ई रहमहुल्लाह, आपको पता है इमाम शाफ़ई रहमहुल्लाह वक्त के इमाम, इमाम शाफ़ई के ताल्लुक से आता है कि जब वो अपने घर से निकल रहे थे तालीम हासिल करने के लिए, हाँ, और इमाम मालिक के पास जब वो जा रहे थे, तो घर से जब वो निकले ना तो उनके पास कुछ नहीं था, वालिदा रो रही थी, तो इमाम शाफ़ई ने समझा कि शायद मेरे जाने की वजह से रो रही है। वालिदा से कहा, क्या है वालिदा, मेरे जाने की वजह से रो रहे हो? कहा, नहीं बेटा, मैं इसलिए रो रही हूँ कि तू जा तो रहा है इल्म हासिल करने के लिए, तुझे देने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है। लिहाजा इमाम शाफ़ई जब अपने घर से निकले तो दो यमनी चादरें लेकर के इमाम शाफ़ई रहमतुल्लाह अपने घर से निकले थे। ये लोग ये इमाम इकराम थे जिन्होंने इतने बड़े बड़े खिदमात अंजाम दिए और आगे चल करके अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनको ऐसे रखा। लिहाजा ये वो माएँ थी जिन्होंने बच्चों को, ऐसे बच्चों को जन्म दिया कि जिसको आज भी तारीख याद करती है। और वो सही बुखारी की जो रिवायत है, सहाबी रसूल बयान करती है हज़रत रुबैय बिन मुआविद के, जब हमारे यहाँ छोटे बच्चे थे वो भी रोज़ा रखा करते थे, और जब वो रोते रोज़े रखने की वजह से दिन के आखिरी हिस्से में, तो हम उन्हें खिलौने दे देते थे उनका दिल बहलाने के लिए। तो बचपन ही से ये लोग अपने बच्चों की तरबियत किया करते थे। मुझे और आपको भी चाहिए कि हम अपने बच्चे जब छोटे हो, कुछ बोलने के, थोड़ा बहुत बोलने के काबिल हो, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम सिखाएं, उनको कलिमा तौहीद सिखाएं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, और इसी तरह से जो है अच्छी चीज़ें बच्चों को दोहराए, तौहीद की तालीम दे। सबसे पहले याद रखिए वालिदैन को चाहिए कि वो अपने बच्चों को अल्लाह रब्बुल आलमीन का तआरुफ़ करवाए, तौहीद की उनको दावत दे, तौहीद के ताल्लुक से उनको बताए, ये बताए हर चीज़ में कि अल्लाह रब्बुल आलमीन देने वाला है, अल्लाह रब्बुल आलमीन अता करने वाला है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ही देने वाला है, बच्चे जब समझने के काबिल हो जाएं। लिहाजा वालिदैन को चाहिए कि वह अपने बच्चों को नेक और सालेह बनाने की कोशिश करें। देखिए सूरह तहरीम की आयत नंबर 6 जो है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अन्फुसकुम वअहलीकुम नारा, इसी की तफसीर में इमाम जरीर तबरी रहमहुल्लाह ने हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कौल को नकल किया है, जो कौल सही है। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, इअमलू बिताअतिल्लाह वत्तकू मआसिल्लाह, के अल्लाह रब्बुल आलमीन की इताअत करो और उसकी नाफरमानी से बचो। और आगे फरमाया, मुरू औलादकुम बिइम्तिसालिल अवामिरी वजतिनाबिन नवाही, और अपने बच्चों को हुक्म दो कि वो नेक काम करें और बुराइयों से बचे रहें, अल्लाह की इताअत करें
और जो है अल्लाह की नाफरमानियों से बचे रहें, अपने बच्चों को इस बात की तलकीन करो। आगे फरमाया फ़ज़ालिका विक़ायतुन लहुम वलकुम मिनन नार, कि ये तुम्हारे लिए और उनके लिए जहन्नम से बचने का बाइस होगा, दोज़ख़ से बचाव का जो है ज़रिया होगा। लिहाजा वालिदैन को चाहिए ना कि बच्चों को सबसे पहले तौहीद सिखाए। जब बच्चे कुछ समझने के काबिल हो जाए और समझदार हो जाए थोड़े से, तो उनको तौहीद सिखाए, तौहीद समझाएं, अल्लाह का तआरुफ़ करवाएं। हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम, सूरह लुक़मान में हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम की जो नसीहत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़िक्र की, क्या कहा था हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से, या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, ऐ मेरे बेटे अल्लाह के साथ शिर्क ना करना, शिर्क सबसे बड़ा ज़ुल्म है, शिर्क ये सबसे बड़ा ज़ुल्म है। कितनी प्यारी नसीहत हज़रत लुक़मान अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चे को की थी। लिहाजा ऐसी तौहीद बच्चों को सिखाए। देखिए ये तालीम, जब हम लोग आगे तालीम की बात करेंगे ना कि बच्चों को तालीम कैसे दे, तो तालीम के तरीके के साथ किस चीज़ की तालीम दी जाए उसमें भी हम कुछ बात करेंगे। लेकिन दीनी तरबियत जो मुझे और आपको बच्चों की करनी है वो ये कि जब बच्चे बचपन ही से हम उनको जो है दीनी तालीम और तरबियत दे। हमारे यहाँ होता है ना कि माँ बाप बच्चों को बड़ा खुश हो जाते हैं, माँ बाप जब बच्चे नाचते हैं या गाते हैं या जो है बच्चा गाली देता है, बुरा भला कहता है किसी को, तो माँ बाप उसके बचपने पर और उसकी इन बातों पर खुश होते हैं कि देखो हमारा बच्चा कितना अच्छा काम कर रहा है, कितना कमाल कर रहा है। याद रखिए बच्चे के आगे जा करके ये बच्चे को जो है नाफरमान बनाने में, ये बच्चों को जो है बुरा बनाने में, बदखुल्क बनाने में, बद अखलाक बनाने में आगे चल करके बहुत ये कारामद होती है सारी चीज़ें। लिहाजा इससे बचना चाहिए, बच्चों को इससे रोकना चाहिए। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं, सुनन तिर्मिज़ी की हदीस है, हदीस नंबर 2156, उसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास कहते हैं कि मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनकी सवारी पर पीछे बैठा हुआ था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या गुलाम इन्नी उअल्लिमुका कलिमातिन, क्या है मेरे प्यारे बच्चे मैं तुझे जो है चंद कलिमात सिखाऊंगा, चंद बातें सिखाऊंगा। सबसे पहली बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया फरमाया, इहफ़िज़िल्लाह यहफ़िज़ुका, कि तू अल्लाह के अहकामात की हिफाजत कर, अल्लाह ताला तेरी हिफाजत करेगा। इहफ़िज़िल्लाह तजीदहु तुजाहका, आगे फरमाया इज़ा सअलता फ़सअलिल्लाह, कि जब तू कोई चीज़ मांगे ना तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से मांग। देखिए तरबियत का तरीका, बच्चों को सिखाने का तरीका, तौहीद सिखाने का तरीका, क्या कहे बच्चों को, इज़ा सअलता फ़सअलिल्लाह, कि ऐ मेरे बच्चे जब कभी कोई चीज़ मांगना तो अल्लाह ताला से मांगना। वह इज़ इस्तईनता फ़स्तईन बिल्लाह, और जब किसी से मदद चाहो तो अल्लाह रब्बुल आलमीन से मदद चाहो। और आगे फरमाया याद रखो, लव इज्तमअतिल इंसु वल जिन अला अन यनफ़उका बिशैइन लम यनफ़उका इल्ला बिशैइन क़द कतबहुल्लाहु लक, कि अगर पूरी दुनिया के इंसान मिल जाए, पूरी दुनिया के जिन्नात मिल जाए, अगर तुम्हें कोई फ़ायदा पहुँचाना चाहे तो सिर्फ़ और सिर्फ उतना फ़ायदा पहुँचा सकते हैं जितना अल्लाह ने आपकी तकदीर में लिख रखा है। लव इज्तमअतिल इंसु वल जिन अला अन यदुर्रुका बिशैइन लम यदुर्रुका इल्ला बिशैइन क़द कतबहुल्लाहु लक, कि अगर पूरी दुनिया के इंसान मिल जाए, पूरी दुनिया के जिन्नात मिल जाए, अगर वो तुम्हें कोई नुकसान पहुँचाना चाहे तो सिर्फ उतना ही नुकसान पहुँचा सकते हैं जितना अल्लाह ने आपकी तकदीर में लिख रखा है। तो हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास छोटे से थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखिए कैसे उनको तौहीद सिखा रहे हैं, कैसे उनको तौहीद समझा रहे हैं। तो जब बच्चा छोटा सा हो तो उसको अल्लाह रब्बुल आलमीन के नाम आप सिखाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन के ताल्लुक से बातें बताएं, ये बताएं कि बेटा अल्लाह रब्बुल आलमीन देने वाला है, अल्लाह रब्बुल आलमीन अता करने वाला है, जब कोई चीज़ मांगो आप तो अल्लाह ताला से मांगो। अल्लाह से मोहब्बत बच्चे के दिल में पैदा कीजिए, अल्लाह से क़ुर्बत बच्चे के दिल में पैदा कीजिए। हाँ, तो ये बहुत ज़्यादा बच्चे के ईमान में इजाफे का ज़रिया बनता है और बच्चे को नेक और सोलह बनाने में ये चीज़ें बहुत ज़्यादा कारामद होती है। इसी तरह से जब बच्चा थोड़ा सा बड़ा हो जाए तो उसे आप तौहीद के अक्साम, तौहीद की तालीम बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा दे, तौहीद की तालीम, तौहीद उलूहिया, तौहीद रुबूबिया, तौहीद अस्मा व सिफ़ात को आप समझाइए, उनको बताइए कि तौहीद किसे कहते हैं। आज हमारे यहाँ मामला ये हो गया ना कि माँ बाप बच्चों को कुछ नहीं सिखाते, बच्चे छोटे से हैं, बस बच्चों को लड़ाई झगड़ा, बच्चों को गाने गाना, बच्चों को डांस करना, बच्चों को ये सारी चीज़ें सिखाई जाती है। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन का तारुफ, अल्लाह रब्बुल आलमीन के ताल्लुक से बातें, तौहीद के ताल्लुक से बातें, अल्लाह से मोहब्बत, तौहीद से मोहब्बत, शिर्क से नफरत, ये सारी चीज़ें होनी चाहिए बच्चों को। हम ये बचपन से सिखाएं, बचपन से उनके अंदर उनको ये तरबियत दें, ये समझाएं, ये बताएं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कौन है। और साथ ही साथ ये तौहीद की तालीम देने के बाद और अल्लाह रब्बुल आलमीन के ताल्लुक से बहुत सारी चीज़ें बताने के बाद, इसी तरह से ये बताइए कि अल्लाह ताला नफा व नुकसान का मालिक है, अल्लाह ताला हर चीज़ देने वाला है, अल्लाह ताला हाजत रवा है, हाजतों को पूरी करने वाला है, मुश्किलों को दूर करने वाला, हाजत रवा, मुश्किल कुशा सब अल्लाह रब्बुल आलमीन है। अल्लाह के अलावा कोई भी फ़ायदा नहीं दे सकता, अल्लाह के अलावा कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा सकता, अल्लाह के अलावा कोई ज़रूरतों को पूरा नहीं कर सकता। ये सारी चीज़ें, ये ईमान की बातें आप अपने बच्चों के दिलों में बैठाएं, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसी तरह
बच्चों को अल्लाह का तारुफ करवाएं, दीनी तरबियत में अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद का तारुफ करवाएं, शिर्क से नफरत उनके दिल में बैठाए और साथ ही साथ अल्लाह के नबी का तारुफ करवाएं। आज हमारे यहाँ मामला ये है ना कि बच्चों को, हमारे छोटे से बच्चों को सारे हीरोओं के नाम पता है। आप देखेंगे उनको हीरों के नाम, उनके घर वालों के नाम। हाँ बच्चे, आप देखें बच्चा लड़का 10-12 साल 15 साल का लड़का है, लड़कियां हैं 9-10-11 साल की, और उनको सारे हीरों के बारे में, उनके सारे घर के बारे में, उनके सारे बच्चों के बारे में पता है। लेकिन क्या नहीं पता है? तो अल्लाह के नबी के ताल्लुक से नहीं पता। अल्लाह के नबी के वालिद का नाम, वालिदा का नाम, आपके नाना का, आपके दादा का नाम, आपके चचा का नाम, जिन्होंने आपकी हर वक्त मदद की, ये सारी चीज़ें बच्चों को नहीं पता। सहाबा इकराम के नाम, सहाबा इकराम की ज़िंदगी नहीं पता। आप देखें कितना मामला ख़राब है हमारा कि सोशल मीडिया के ज़रिए से इतना मामला आम हो गया है कि बच्चों को हर एक के बारे में पता होता है। आप चाहे फुटबॉल प्लेयर्स ले लीजिए, आप चाहे क्रिकेट प्लेयर्स ले लीजिए, आप चाहे हीरो ले लीजिए, आप चाहे दुनिया का कोई मशहूर तरीन, दुनियावी एतबार से मशहूर तरीन शख्स ले लीजिए, उसके हालात, उसके घर के हालात, उसके बीवी बच्चों के हालात, हालांकि उसके बच्चों के हालात उनको पता होते हैं, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम, आपके जो है सहाबा का नाम, इसी तरह से आपके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिदैन का नाम, आपके दादा, आपके चाचा, हाँ इन लोगों के नाम उनको नहीं पता होते हैं। लिहाजा हमें चाहिए कि हम बच्चों को अल्लाह के नबी का तारुफ करवाएं, अल्लाह के नबी के ताल्लुक से बताएं, उनके नाम, उनके वालिदैन के नाम, इसी तरह से जो है सहाबा इकराम के नाम, इन लोगों के ताल्लुक से बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा बताएं, ताकि बच्चों के दिलों में इनके लिए मोहब्बत पैदा हो, इनके लिए एक ईमानी जज्बा पैदा हो, इनके लिए खुलूस पैदा हो। जब अल्लाह के नबी के लिए मोहब्बत पैदा होगी, सहाबा के लिए मोहब्बत पैदा होगी, तो बच्चे उस तरफ माइल होंगे, उस तरफ बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे बच्चे। लिहाजा हमें चाहिए कि हम बच्चों को जो है अल्लाह के नबी वसल्लम का तारुफ और उनका, उनके मामला, देखिए कब ये सब चीज़ें कब होगी ना, जब हम बच्चों को एक अच्छा माहौल देंगे, एक नेक और सॉलेह माहौल देंगे, एक सॉलेह जो है उसको एक फ़ज़ा देंगे। हमारे यहाँ मामला ये है कि जब हम घर लेते हैं ना, तो हर कोई इंसान ये देखता है कि जब मैं घर ले रहा हूँ तो मेरे घर से करीब जो है मार्केट करीब है या नहीं करीब है, स्टेशन करीब है या नहीं करीब है। हाँ तो ये सारी चीज़ें इंसान देखता है कि फ़लाँ चीज़ करीब है कि नहीं, फ़लाँ चीज़ करीब है कि नहीं। अगर कोई चीज़ नहीं देखता है तो वो क्या है? मस्जिद। बहुत कम लोग ऐसे होंगे जिनको ये फिक्र होगी कि मैं ऐसी जगह पर घर लूँ जहाँ से मेरे घर से मस्जिद करीब हो। आदमी चाहे रेंट पर लेने वाला हो या ख़ुद मकान ख़रीदने वाला हो, वो पॉश एरिया देखता है, अच्छा एरिया, घरचे मस्जिद का दूर दूर तक नामो निशान नहीं है, लेकिन इलाका अच्छा होना चाहिए, सोसाइटी अच्छी होनी चाहिए, पड़ोसी अच्छे होने चाहिए, और जो है बाज़ार नज़दीक होना चाहिए, मार्केट नज़दीक होना चाहिए, सारी फिक्र होती है। लेकिन ये फिक्र नहीं होती कि हमारे घर से मस्जिद करीब हो, ताकि हमारा माहौल जो है दीनी माहौल हो। हमारा माहौल अच्छा हो तो बच्चे अच्छे होंगे, माहौल बुरा है तो बच्चे भी बुरे होंगे, क्योंकि ये इंसान जो है ना अपने माशरे की पैदावार होता है। जैसा माशरा होता है, जैसा माहौल होता है, इंसान वैसे ही बनता है। लिहाजा अगर नेक माहौल, नेक जो है नेक जगह होगी, नेक माहौल होगा तो बच्चे भी नेक बनेंगे। सालेह माहौल होगा तो अच्छे बच्चे बनेंगे, सालेह माशरा होगा तो बच्चे अच्छे होंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह इब्राहिम आयत नंबर 37 में फरमाया, रब्बना इन्नी अस्कनतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैरि ज़ी ज़रअइन इंदा बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुक़ीमुस्सलाता फ़जअल अफ़ईदतन मिनन्नासि तहवी इलैहिम वारज़ुक़हुम मिनस्समराति लअल्लहुम यशकुरून। सूरह इब्राहिम आयत नंबर 37 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस वाक़े का ज़िक्र किया कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माइल और उनकी वालिदा को जब मक्का के करीब छोड़ दिया, मक्का के यहाँ जब मक्का में छोड़ दिया अल्लाह रब्बुल आलमीन के घर के करीब, जहाँ पर ना तो खाने के लिए खाना, ना पीने के लिए पानी, कोई भी चीज़ वहाँ पर मौजूद नहीं, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे और अपनी बीवी को छोड़ दिया। और वजह क्या बताई? रब्बना लियुक़ीमुस्सलाति फ़जअल। ये जो लाम है ना, अलामा क़ुर्तुबी रहिमहुल्लाह इसके ताल्लुक़ से अपनी तफसीर, तफसीर क़ुर्तुबी में इस आयत की तफसीर में फरमाते हैं कि ये जो लाम है लियुक़ीमुस्सला, ये लाम कय है, अरबी ग्रामर के अतबार से लाम कय है, और ये बताने के लिए आया है कि हज़रत इब्राहिम ने अपनी बीवी और बच्चे को वहाँ पर क्यों छोड़ा। इसलिए छोड़ा लियुक़ीमुस्सलाह, ताकि वो नमाज कायम करे, ताकि वो नमाज कायम करे। अल्लामा क़ुर्तुबी रहमतुल्लाह ने यहाँ पर एक और बात जिक्र की, वो क्या? फरमाया हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जो बात कही ना, उसमें ये भी कहा रब्बना इन्नी अस्कनतु मिन ज़ुर्रियती बिवादिन गैर ज़रअइन इंदा बैतिकल मुहर्रम, कि अल्लाह ताला मैं अपने औलाद को, अपनी बीवी को तेरे हुरमत वाले घर के करीब छोड़ रहा हूँ, घर के पास छोड़ रहा हूँ। लिहाजा हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी जो जगह मुंतखब की वो क्या?
अल्लाह के घर के करीब। लिहाजा मुझे और आपको भी चाहिए कि हम अपना घर अल्लाह रब्बुल आलमीन के घर के करीब रखें, यानी मस्जिद से हमारा घर करीब हो। जब माहौल हमारा अच्छा होगा, माशरा हमारा अच्छा होगा, माहौल हमारा नेक और सालेह होगा, तो हमारे बच्चे भी नेक और सालेह बनेंगे। क्योंकि आप अगर आवारा बच्चों के साथ बच्चों को रखेंगे तो जाहिर सी बात है बच्चे बुरे अल्फाज सीखेंगे, गाली गलौज सीखेंगे, इसी तरह की बातें सीखेंगे, नेक बातें तो नहीं सीखेंगे ना। लिहाजा बच्चों के लिए मुझे और आपको चाहिए कि हम माहौल भी दें उनको नेक। एक तो बच्चे की पैदाइश से कबल उसके नेक और सालेह होने के लिए दुआ करें, बच्चा जब पैदा हो जाए तो नेक उसको नेक और सालेह बनाने में जो जो चीज़ें जो अमल कारामद है वो सारे अमल अंजाम दें, नाम अच्छा रखें, उसके हकूक को अदा करें, साथ ही साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन से उसके नेक और सालेह बनने की दुआएं करें। बच्चा जब थोड़ा सा बोलने के काबिल हो जाए तो उसे अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाम सिखाएं, अल्लाह रब्बुल आलमीन का तारुफ करवाएं, अल्लाह के ताल्लुक से बताएं, अल्लाह के ताल्लुक से जो है उसको बातें बयान करें, तौहीद के ताल्लुक से बयान करें, शिर्क से नफरत उसके दिल में बैठाएं। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ताल्लुक से उसे सिखाएं, समझाएं अल्लाह के नबी का नाम, आपके चचा का नाम, आपके वालिदैन का नाम, हाँ, और इसी तरह से आपके सहाबा का नाम, ये सारी चीज़ें उस बच्चे को सिखाई जाए। और साथ ही साथ जो है उस बच्चे को जो है एक नेक और सालेह माहौल देने की कोशिश करें, ताकि उस माहौल में पल बढ़ करके वो बच्चा नेक और सालेह बने। और सलफ़ का यही मामूल था कि जब वो अपने बच्चों को भेजते ना तरबियत के लिए, सिखाने के लिए, तालीम के लिए, तो वो नेक और सालेह माशरे में, सालेह माहौल में ही उनको भेजा करते थे। लिहाजा वालिदैन को चाहिए कि वो बच्चों की बेहतर से बेहतर, अच्छी से अच्छी दीनी तरबियत करें, और साथ ही साथ उनके अखलाक पर भी ध्यान दें, उनके किरदार पर भी ध्यान दें। याद रखिए बच्चे मोहब्बत में, वालिदैन बच्चों की मोहब्बत में जो है इतना गुलू कर जाते हैं कि जब बच्चे बदतमीज़ हो जाए ना, तब भी वो बच्चों को खुशी से और प्यार से और जो है उनको, यानी जब वो हंसते हैं वालिदैन, तो बच्चे ये समझते हैं कि शायद ये अच्छी चीज़ है, वाकई में ये अच्छी चीज़ है जिसकी वजह से हमारे वालिदैन खुश हो रहे हैं। याद रखिए बच्चों का अखलाक और किरदार ये वालिदैन के रिएक्शन पर डिपेंड करता है कि बच्चा जब छोटा सा है, अब वो अगर बदतमीज़ी कर रहा है, मार रहा है और जो है तरह तरह की जो है गलत अल्फाज अपनी ज़बान से निकाल रहा है, तो वालिदैन को उसी वक्त रोकना चाहिए, उसी वक्त समझाना चाहिए। बच्चे के अखलाक नेक सालेह किरदार अच्छा कब बच्चे का होगा, जब वालिदैन उसका जो है किरदार नेक और सालेह बनाएंगे, परहेजगारी तकवा उसे सिखाएंगे, समझाएंगे और उसे सच्चाई, अमानतदारी, ये सारी चीज़ें जब वालिदैन सिखाएंगे बच्चे को, उसी वक्त बच्चा सीखेगा। और सीखेगा कब, जब वालिदैन को देखेगा, वो वालिदैन के आमाल को देखेगा। सोचिए बच्चे का किरदार उस वक्त कैसे अच्छा हो सकता है जब वो खुद अपनी बीवी को, उसके सामने उसके वालिद, उसकी जो है वालिदा को बुरा भला कह रहे हो, गाली दे रहे हो, गंदे अल्फाज से बुला रहे हो, हाँ, या उसको जो है गलत अल्फाज से पुकार रहे हो। अब बच्चा भी वही सीखेगा और वो भी वही बात करेगा। लिहाजा इसमें बहुत अहम बात ये होती है ना बच्चे के अखलाक और किरदार को सुधारने में, कि वालिदैन ख़ुद अपना जायज़ा लें और ख़ुद अपने अखलाक और किरदार को वो सुधारें, क्योंकि वालिदैन ही हैं जो बच्चे के किरदार को संवारते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस सही बुखारी की हदीस है, हदीस नंबर 1385, जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुल्लु मौलूदिन युलदु अलल फितरा, कि हर बच्चा जो पैदा होता है वो फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, वो मुसलमान पैदा होता है, उसके फितरत में इस्लाम होता है। और आगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फअबवाहू युहव्विदानिही औ युनस्सरानिही औ युमज्जिसानिही, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आगे कि उसके वालिदैन हैं जो उसे यहूदी, नसरानी या मजूसी बना देते हैं। लिहाजा सोचिए कितना असर वालिदैन का होता है बच्चों पर, बच्चों के अखलाक को, बच्चों के किरदार को संवारने में वालिदैन का कितना बड़ा हिस्सा होता है। अगर वालिदैन सही सालिम हो तो बच्चों के अखलाक सही सालिम होंगे, वालिदैन के अखलाक बुरे हो तो बच्चों के अखलाक बुरे होंगे, क्योंकि वालिदैन को देख करके ही बच्चे जो है अपना कौल व अमल सीखते हैं, समझते हैं और उसी को इख्तियार करने की कोशिश करते हैं, उसी पर जो है अमल करने की कोशिश करते हैं। तो बच्चे के अंदर अगर थोड़ी सी भी कमी देखें ना, उसकी बदअखलाकी देखें, उसकी बदकिरदारी देखें या उसकी बदतमीज़ी देखें, तो फौरन वालिदैन को चाहिए कि वो रोक ले, चाहे छोटी सी भी चीज़ क्यों ना हो। मैं आपको एक हदीस सुनाता हूँ, हदीस है सही बुखारी की, हदीस नंबर 1491, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रावी हदीस है, बयान फरमाते हैं कि एक मरतबा हज़रत हसन बिन अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बेटे, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे, हाँ, हज़रत हसन बिन अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ज़कात की खजूरें आईं बहुत सारी। तो हज़रत हसन बिन अली चूँकि छोटे से थे बहुत, लिहाजा उन्होंने वो ज़कात की खजूरों में से एक खजूर उठा ली और उसको खाने लगे। तो देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा वो बच्चा है,
वो बच्चा है, ज़कात की खजूर उठा करके खा रहा है। हालांकि अल्लाह के नबी चाहते तो खाने दे सकते थे कि चलो जाने दो बच्चा है क्या है खा लिया तो, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लम ने फौरन रोका और कहा कख कख लियत रहा। अल्लाह के नबी सल्लम ने कहा कि नहीं नहीं इसे छोड़ दो, इसे मत खाओ, हाँ इसे थूक दो, ये हमारे लिए नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लम ने उसे फेंकने लगाया हज़रत हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु को। क्यों? क्योंकि ज़कात का माल अल्लाह के नबी सल्लम के ख़ानदान पर हराम था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको नहीं खाते थे। देखिए जब कभी बच्चे के अंदर बदतमीज़ी देखे, बद अखलाकी देखे, हाँ तो उसको फ़ौरन रोक लेना चाहिए। ऐसा नहीं कि चलो बच्चा है जाने दो बोलने दो। वालिदैन चाहिए कि बच्चों की जब भी वो बद किरदारी देखे, बद अखलाकी देखे, बदतमीज़ी देखे तो बच्चों को रोके, उनको नसीहत करें, उनको समझाएं, हंसे नहीं उस पर ज़ोर ज़ोर से। देखिए जब तक आप हंसते रहेंगे बच्चे देखेंगे आपको तो वो समझेंगे ये अच्छा काम हो रहा है। हाँ और इंसान ये सोचता है कि चलो छोटा है अभी जाने दो, उसकी बदतमीज़ी पर भी वो किसी को मार दे बड़े को, हाँ किसी बड़े को जो है वो कोई बुरा भला कह दे, चुप चुप ऐसा आमतौर से बहुत सिखाते हैं बच्चों को, और इस तरह की बदतमीज़ी वाली बातें अगर बच्चा कर देता है तो माँ बाप हंस देते हैं। अब वो जब हंसते हैं तो बच्चा समझता है कि बहुत अच्छा किया, तो वो और मज़ीद करके दिखाने की कोशिश करता है और माँ बाप ये छोड़ देते हैं कि चलो बच्चा है जाने दो। नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए। आप देखें अल्लाह के नबी सल्लम से सीखे। अल्लाह के नबी सही बुखारी की हदीस है, हदीस नंबर 1491। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रावी हदीस है, बयान फरमाते हैं कि एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ज़कात की खजूरें अल्लाह के नबी सल्लम के घर आई। हज़रत हसन बिन अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बेटे, हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बेटे, अल्लाह के नबी सल्लम के नवासे हज़रत हसन जब छोटे से थे, बहुत छोटी उम्र थी, लिहाजा उन्होंने क्या किया, वो ज़कात का जो खजूरें आई थी ना ज़कात की, उन ज़कात की खजूरों में से एक खजूर उठा के खा ली। जब उन्होंने खजूर उठा के खाई ना तो अल्लाह के नबी ने ये नहीं कहा कि चलो जाने दो बच्चा है खा लेने दो कुछ नहीं होता है, हालांकि अल्लाह के नबी सल्लम चाहते तो छोड़ सकते थे कि भाई चलो बच्चा है छोटा सा खा लिया तो क्या होगा, लेकिन फौरन जैसे ही अल्लाह के नबी ने देखा, अल्लाह के नबी सल्लम ने कहा कख कख लियत रहा, अल्लाह के नबी सल्लम ने कहा छी छी निकाल लो, निकाल दो थूक दो, अल्लाह के नबी सल्लम ने वो जो है थूकने के लिए कहा और फरमाया आगे अमा शारता अन्ना ला नाकुल सदका। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहा कि क्या तुम्हें नहीं पता हम लोग सदका का माल नहीं खाते, यानी ज़कात का माल हम लोग नहीं खाते, तुम्हें नहीं पता। हज़रत हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, हालांकि वो छोटे से थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन मना किया और उनको उस चीज़ से रोका। हाँ हालांकि अल्लाह के नबी चाहते तो छोड़ सकते थे, लेकिन देखिए किस तरह अल्लाह के नबी सल्लम जो है बच्चों की तरबियत करते थे। नाज़रीन मुझे और आपको चाहिए कि हम भी ऐसी तरबियत बच्चों की करें और बुराई पर रोकें, अच्छाई का हुक्म दें, बच्चों की बुराई को देख करके हंसें नहीं, वरना बच्चे ये समझेंगे कि वो जो कर रहे हैं वो अच्छा कर रहे हैं, वो सही कर रहे हैं, हाँ वो बहुत अच्छा काम है। लिहाजा नाज़रीन मुझे और आपको चाहिए कि हम इस बात पर गौर करें, अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करें, सही तरबियत करें, अच्छाई पर उनको उभारें, बुराई से रोके। जब बच्चे छोटे होना उसी वक्त से तरबियत करना चालू करें, वरना फिर आप ये सोचेंगे कि चलो अभी थोड़ा बड़ा हो जाएगा तो उसकी अच्छी तरबियत करेंगे, तो याद रखिए उस वक्त तरबियत नहीं होती है, क्योंकि बच्चे जब बचपन में जो चीज़ उनको सिखा दी जाए ना तो वो जो है हमेशा बाकी रहती है, वो हमेशा उनके साथ रहती है, वो जो है उसको याद रखते हैं बच्चे। तो नाज़रीन बच्चों को अच्छे कामों का हुक्म दें, बुरे कामों से रोकें, ये मेरी और आपकी ज़िम्मेदारी है। आगे बहुत सारी बातें तरबियत के ताल्लुक से आएगी कि बच्चों को अच्छाई सिखाए, बुराई से नफ़रत उनके दिल में बैठाए और ये बताएं कि बुराई ये गलत है, इससे रुकना है। इसी तरह से सच्चाई, अमानतदारी, हाँ और भी बहुत सारे उम्दा अखलाक जो बच्चों के अंदर होने चाहिए, ख़ास तौर से सच्चाई, झूठ से नफ़रत, ये सारी चीज़ें इंशाअल्लाह वो आगे के दुरुस में आपके सामने आएगी जो हमारे बच्चों के अंदर हमें पैदा करनी है और बच्चों को हमें सिखाना है, बुराइयों से बच्चों को रोकना है, ये मेरे और आपके लिए ज़रूरी है। नादरीन तो मैंने आज जो बातें आपके सामने रखी है वो बहुत अहम थी। मैं मुख्तसरन आपको बताता चलूँ कि हमने सबसे पहले औलाद की तरबियत की अहमियत और उसकी फ़ज़ीलत को हमने देखा, उसकी ज़रूरत को देखा, उसका एक फ़ायदा हमने देखा कि ये आखिरत में हमारे लिए जवाबदेही का ज़रिया होगा। उसके बाद हमने देखा कि इंसान को चाहिए कि वो सबसे पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन से नेक और सोले औलाद के लिए दुआ करें और फिर जो भी औलाद अल्लाह रब्बुल आलमीन दे उस पर खुश हो जाए, उस पर राज़ी हो, अपने दिल में ज़र्रा बराबर भी उसके ताल्लुक से बुराई अपने दिल में ना रखें, क्योंकि अगर वो खुश होगा तो बच्चे की अच्छी तरबियत करेगा। उसके बाद बच्चे जब पैदा हो जाएँ और जो है बच्चे की विलादत हो जाए तो उसके नेक होने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआएँ करें, उसका अच्छा नाम रखें, हाँ और उसके जो हुकूक है उसको अदा करें। साथ ही साथ
जो है बच्चे की दीनी तरबियत माँ के गोद ही से शुरू हो जाती है। माँ का गोद बच्चे का पहला मदरसा होता है। माँ उसको अच्छाई सिखाती है, खैर सिखाती है, बुराई बताती है। लिहाजा माँ को चाहिए कि वो ख़ुद नेक और सालेह बनी रहे तो बच्चे भी नेक और सालेह होंगे। लिहाजा माँ बच्चों की अच्छी दीनी तरबियत कर सकती है। बच्चों को तौहीद सिखाई जाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन का तआरुफ करवाया जाए, शिर्क से नफ़रत उनके दिल में बैठाई जाए, अल्लाह के नबी से सल्लम के ताल्लुक़ से उनको बताया जाए, अल्लाह के नबी का नाम, उनके घर वालों का नाम, वालिदैन का नाम, इसकी तरह से अल्लाह के नबी की बीवियों का नाम, ये सारी चीज़ें जो है बच्चों को सिखाई जाएँ, दुआएँ याद कराई जाए, अज़कार याद कराए जाए। इसके ताल्लुक़ से भी तफसील इंशाअल्लाह आगे बहुत सी और मज़ीद आएगी। और इसी तरह जो है बच्चों की दीनी तरबियत की जाए, फिर उनकी जो है अखलाक को सुधारा जाए, उनके किरदार को सुधारा जाए, और जो है उनको अच्छे से अच्छा और बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश की जाए। तो ये चंद अहम और बुनियादी बातें थी नाज़रीन जो मैंने आपके सामने रखी है। उम्मीद करता हूँ मैं और आप ज़रूर भी ज़रूर इन बातों पर अमल करेंगे और इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन इसका मुझे और आपको फ़ायदा देंगे। तो नाज़रीन आज के लिए बस इतना ही। इंशाअल्लाह कल के दर्स में हम लोग मज़ीद जो है उसूल बच्चों की तरबियत के, और हम लोग इंशाअल्लाह उसूल देखेंगे कि कैसे हम मज़ीद बच्चों को बेहतर बना सकते हैं, उनके अखलाक, उनके किरदार को कैसे बेहतर सवार सकते हैं, उसके बाद उनकी जिस्मानी तरबियत कैसे करें, उनकी माशरती तरबियत कैसे करें, वो भी सारी इंशाअल्लाह चीज़ें आगे हम लोग देखेंगे। तो नाज़रीन आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह कल के दर्स में फिर आपसे मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।